हेलो गाइस, वेलकम टू टॉय वर्ल्ड। तो आज हम करने वाले हैं इस सारी चीकर से बड़ी गाड़ियों को साफ। और मैं हूँ कैप्टन नंबर 2 और कैप्टन नंबर 1 मैं हूँ। ओह चलो कैप्टन स्टार्ट करें। और इसको साफ करने के लिए हमने एक तालाब बनाया है, आप देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर 1 2 इसमें 3 पानी 4 है 5 6 7 8 9 10 11 और 11 12। ये पूरी 12 गाड़ियाँ हैं। 12 गाड़ी कहाँ से होती? 11 है। तो ये है 12 गाड़ियाँ। शुरू करते हैं। कैप्टन नंबर 1, क्या आप तैयार हैं? हाँ। तो शुरू करो, खींचो। और ये गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, पहाड़ों के बीच से जा रही है। और ये गई तालाब में।